एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर मॉम्स फन विद टीचिंग में। आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे फोनिक्स के बारे में। फोनिक्स क्या होती है, क्या पढ़ेंगे? फोनिक्स सबसे पहले जानते हैं कि फोनिक्स पढ़ने से पहले ये हम लोग जानेंगे फोनिक आखिर होता क्या है, हम फोनिक क्यों पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो देखिए फोनिक्स क्या होता है, एक तरीके से होता है किसी भी अक्षर की या जैसे इंग्लिश में पढ़ रहे हैं तो जो भी हमारे लेटर्स होते हैं, जो भी अल्फ़ाबेट्स होते हैं, उनकी जो ध्वनि होती है उसको हम क्या बोलते हैं? फोनिक इंग्लिश में बोलते हैं। ध्वनि कहें या वॉइस कहें, ठीक है। तो हम फोनिक क्यों पढ़ते हैं? जैसे देखिए जो भी अल्फ़ाबेट्स होते हैं जैसे ए बी सी डी, ये क्या है? ये इन अल्फ़ाबेट्स के नेम हैं। इनको हम ए बोलते हैं, इसको बी बोलते हैं, इसको सी बोलते हैं, इसको डी बोलते हैं। लेकिन इसको हम इसकी हर एक लेटर का क्या होता है? ध्वनि होती है, साउंड होता है। ये ध्वनि या साउंड हम जो होता है कब यूज़, तो फोनिक्स की ज़रूरत हमको कब पड़ती है? जब भी हम इंग्लिश में रीडिंग करते हैं, किसी भी वर्ड को पढ़ते हैं तो हमको फोनिक्स की ज़रूरत पड़ती है। देखिए कैसे पढ़ती है, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा कैट, ठीक है ना। तो अगर इसको हम पढ़ेंगे तो अगर हमको फोनिक नहीं पता रहेगी तो इसको हम कैसे पढ़ेंगे? CAT पढ़ेंगे, कैट नहीं पढ़ेंगे। जब हमको फोनिक इसकी पता होगी तो हम जानेंगे कि सी का साउंड क्या होता है? क होता है। ए का साउंड ए होता है। टी का साउंड ट होता है। तो क ए ट, कैट, ऐसे पढ़ेंगे। तो हमको किस इंग्लिश पढ़ने के लिए हमको क्या ज़रूरत पड़ती है? जो भी अल्फ़ाबेट्स हैं हमारे, उनका साउंड या उनकी ध्वनि हमको आना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो आइए वीडियो में हम लोग आगे देखते हैं कि जो भी हमारे अल्फ़ाबेट्स हैं A to Z, इनका फोनिक साउंड क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग जो भी वॉवेल्स हैं उनके साउंड को देख लेते हैं, ठीक है। वॉवेल है A E I O U, ये हमारे 5 क्या होते हैं? वॉवेल्स होते हैं। A E I O U, हर एक वॉवेल का साउंड अलग अलग होता है, ठीक है। स्टार्टिंग में इनिशियली हम जो इनके कॉमन साउंड्स हैं हम उनको पढ़ेंगे, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं शॉर्ट साउंड। लॉन्ग साउंड हम बच्चे को स्टार्टिंग में नहीं पढ़ाते हैं, क्योंकि ए जो होता है, ए का लॉन्ग साउंड भी होता है, शॉर्ट साउंड भी होता है। तो हम बच्चों को स्टार्टिंग में लॉन्ग साउंड नहीं पढ़ाते हैं, शॉर्ट साउंड ही पढ़ाते हैं। तो इसमें क्या करेंगे, हम आज इनिशियल साउंड देखेंगे। ए का जो इनिशियल साउंड होता है वो होता है ए, ठीक है ना। ई का होता है ए। आई का साउंड होता है ई। ओ का साउंड होता है ऑ, और यू का साउंड होता है अ, ठीक है। ए का साउंड होता है ए का ई का साउंड होता है ए। आई का साउंड होता है ई। ओ का साउंड होता है ऑ। यू का साउंड होता है। इन वॉवेल्स को यूज़ करके मैं आपको बताऊंगी कि बच्चे को किस तरीके से रीड करना आपको सिखाना है। अब हम लोग अब हम पढ़ेंगे कॉन्सोनेंट साउंड। जो हमारे वॉवेल्स होते हैं, वॉवेल का साउंड मैंने बता दिया। अब कॉन्सोनेंट के साउंड देखेंगे। जैसे बी होता है, बी का साउंड क्या होता है? ब, आधा ब होता है, इसको हम जल्दी से रीड करते हैं। सी का साउंड होता है क, आधा क। डी का साउंड होता है ड, इसको यहाँ पे सी का साउंड स भी होता है, लेकिन स्टार्टिंग बच्चों को सिर्फ सी का साउंड क ही पढ़ाया जाता है, ठीक है ना। एफ का साउंड होता है फ। जी का साउंड होता है ग। जी का साउंड ज भी होता है, लेकिन स्टार्टिंग बच्चों को हम ग ही पढ़ाएंगे। जी का साउंड ग। एच का साउंड ह। जे का साउंड ज, ज। के का साउंड जो होता है वो होता है क। एल का साउंड ल, ल। एम का साउंड म। एन का साउंड न। पी का साउंड प। क्यू का साउंड क्वा। आर का साउंड जो होता है वो होता है र, र। एस का साउंड होता है स, स। टी का साउंड होता है ट। वी का साउंड होता है व। डब्ल्यू का साउंड भी व ही होता है, ओके। एक्स का साउंड क्या होता है? स। वाई का साउंड होता है व। जेड का साउंड होता है ज, ठीक है ना। जेड का साउंड क्या होता है? जेड, ज। अब देखिए इसको हम वॉवेल्स के साथ इन कॉन्सोनेंट को कैसे ज्वाइन करके बच्चे को रीडिंग करना सिखाते हैं।
तो जैसे लिखा है सी, ठीक है ना, CAT, तो सी का साउंड क्या होता है क, ए का साउंड टी का साउंड ट, क ट, कैट, ठीक है ना। कैसे इसको रीड करेंगे, कैट, क ट, कैट। अब ई के साथ हम मिला करके पढ़ते हैं, जैसे PEN लिखा है, तो इसको कैसे रीड करेंगे, प पेन, पेन। आई के साथ पढ़ना है पिन। ओ के साथ जैसे पढ़ना है पॉट। यू के साथ पढ़ना है, जैसे BUS लिखा है तो बस, ठीक है। इस तरीके से अगर आप बच्चे को पहले जब आप बच्चे को कॉन्सोनेंट और वॉवेल के जो भी साउंड्स होते हैं, फोनिक्स होती है, अगर आप उसको सिखा देते हैं तो बच्चा जो है प्रॉपर रीडिंग करना सीख जाएगा, ठीक है। मेरा ये मतलब मैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ बोलूँ, क्योंकि मेरी बेटी जो है छोटी वाली है, बड़ी दोनों बेटियां हैं, मैंने उन दोनों को इसी तरीके से बुक की रीडिंग करना सिखाया, इंग्लिश रीडिंग करना सिखाया। पहले स्टार्टिंग मैंने फोनिक्स साउंड सिखाया, उसके बाद 2 लेटर वर्ड सिखाया। 2 लेटर वर्ड्स में उसको फोनिक्स नॉन फोनिक्स दोनों बताया कि ये नॉन फोनिक्स में फोनिक्स साउंड अप्लाई नहीं होता है। कुछ 2 लेटर वर्ड्स होते हैं जिनमें फोनिक्स साउंड को हम यूज़ करते हैं, फिर रीड करते हैं। स्टार्टिंग से ही बच्चे को थोड़ी थोड़ी चीज़ें अगर आप सिखाते जाएंगे तो वो आगे चल करके बहुत अच्छे तरीके से उसको काम आएगी। फिर 3 लेटर वर्ड सीखेगा, उसके बाद फिर सेंटेंस फॉर्मेशन, छोटे छोटे सेंटेंस रीड करना सीखेगा। उसके बाद फिर साइड वर्ड्स होते हैं, कुछ 4 लेटर वर्ड्स जो होते हैं, साइड वर्ड्स होते हैं, इन सबको मिला करके बच्चा प्रॉपर वे में वो रीडिंग करना सीख जाएगा। आज की वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आई और थोड़ी भी यूज़फुल लगी तो वीडियो को लाइक करें, और चैनल में आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।